ज़मीं पर आजकल फूलों की रंगत कितनी ज़्यादा बढ़ गई है ना। पत्ते भी तो कितने सुहावने लगने लगे हैं। और तो और पेड़ों में कुकुरमुत्ते भी उग आए हैं। अब धरती दुल्हन जैसी सज गई है। खेतों की गुड़ाई हो गई है। पत्तों ने अंगड़ाई ली है नए रंग में। मैं सोचती हूँ ऐसा क्यों है। तब आसमान से जवाब आता है कि अब बरसात आ गई है, कि अब बरसात आ गई है।